नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी विथ रईस में। दोस्तों, बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने बीएसएससी फर्स्ट इंटर लेवल के टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग नोटिस जारी कर दिया गया है। आप देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर यह नोटिस प्रकाशित किया गया है। 18/6/2021 के डेट में देख सकते हैं। यहाँ पे विज्ञापन संख्या 0600114 इंपॉर्टेंट नोटिस फॉर एडवर्टाइजमेंट नंबर 0600114 फर्स्ट इंटर लेवल कंबाइंड कॉम्पिटिटिव मेंस एग्जामिनेशन 2014 देख सकते हैं। यहाँ पे अब उसको ओपन करने की कोशिश करते हैं। ओपन हो गया, नोटिस देख सकते हैं। यहाँ पर बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा नोटिस जारी किया गया है। आवश्यक सूचना ज्ञापन संख्या देख सकते हैं 1295 A पटना दिनांक 18/6/2021 को प्रकाशित किया गया है। विज्ञापन संख्या 0600114 प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा के उपरांत कोटिवार न्यूनतम अर्हता के आधार पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके लिए आयोग द्वारा टंकन आशुलेखन जांच परीक्षा शीघ्र आयोजित किया जाएगा। टंकन आशुलेखन जांच परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु निम्नवत है। पहला पॉइंट है कि टंकन जांच परीक्षा अंग्रेजी एवं हिंदी कंप्यूटर पर लिया जाएगा। हिंदी टंकन जांच परीक्षा में मंगल फॉन्ट में रिंगविंकन जेल का प्रयोग किया जाएगा। देख सकते हैं, एक बहुत बड़ी न्यूज़ है जो छात्रों के बीच में जो टंकन जो फॉन्ट के लेकर रिंगविंकन जेल कीबोर्ड लेआउट पर लिया जाएगा। हिंदी टंकन परीक्षा में अभ्यर्थियों को 30 वर्ड प्रति मिनट की गति से 300 शब्दों में 10 मिनट टंकित करना अनिवार्य होगा। और अंग्रेजी टंकन जांच परीक्षा में टाइम न्यू रोमन फॉन्ट में क्विट्री कीबोर्ड लेआउट का प्रयोग किया जाएगा। तो देख सकते हैं अंग्रेजी टंकन के भी बारे में बताया गया है। अंग्रेजी टंकन जांच परीक्षा में 35 शब्द प्रति मिनट गति से 10 मिनट में कुल 350 शब्द टंकित करना अनिवार्य होगा। तो जो छात्रों के बीच में बलवा था कि 40 वर्ड प्रति मिनट टाइपिंग लिया जाएगा, लेकिन यहाँ पे आयोग द्वारा नोटिस जारी किया गया है कि इंग्लिश में 35 वर्ड प्रति मिनट टाइपिंग स्पीड लिया जाएगा। तो एक बहुत ही बड़ी खबर है जो अभ्यर्थियों के बीच में कन्फ्यूजन है, आज आयोग ने लगभग क्लियर कर दिया है। आशुलेखन परीक्षा में हिंदू श्रुति लेखन हेतु 80 शब्द प्रति मिनट गति से कुल 320 शब्दों में को 4 मिनट यानी एक अतिरिक्त समय प्रारंभ में लेखा ज्ञापन जांच डिक्टेशन लेख की अवधि में आयोग द्वारा उपयोग कराए गए नोटबुक में संकेत लिपि में लिखना आवश्यक होगा। श्रुति लेखांशों में टंकन हेतु कुल 20 मिनट या 2 मिनट अतिरिक्त समय टंकन प्रारंभ करने की पूर्व शुद्धि हेतु दे होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अद्यतन सूचना हेतु आयोग के वेबसाइट www.bssc.nic.in का सतत अवलोकन करते रहेंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं सचिव का साइन भी है 18/6/2021 के डेट में। तो दोस्तों, आज आप लोगों को पता ही होगा कि बीएसएससी फर्स्ट इंटर लेवल अभ्यर्थी जो उनका टाइपिंग टेस्ट होना था वो आज ट्विटर कैंपेन कर रहे थे। और 21 तारीख के डेट में 21 जून के डेट में एक महा आंदोलन शुरू होने जा रहा था, जिसका परिणाम पहले ही दिखाई देने जा रहा है। दोस्तों, हम लोग का प्रयास रहेगा 21 तारीख को आंदोलन करें, जिससे जल्द से जल्द आयोग टाइपिंग टेस्ट ले, क्योंकि इसमें अभी भी टाइपिंग टेस्ट का डेट फिक्स नहीं किया गया है। यहाँ पे आपको सिर्फ नोटिस दे करके आपको बहलाया जा रहा है कि आपको जल्द से जल्द आपको टाइपिंग लिया जा सकता है। इसमें कोई भी क्लियर नहीं किया गया है कि कब से टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। तो दोस्तों, आप लोग 21 तारीख को महाआंदोलन करने के लिए तैयार रहें। ये नोटिस निकालकर आयोग हम लोग को ये महाआंदोलन को रोकने का प्रयास कर रहा है। आयोग अभी तक क्यों नहीं क्लियर किया कि हम किस डेट से टाइपिंग टेस्ट लेंगे और कब तक फाइनल करेंगे, वो भी उनको निकालना पड़ेगा, नोटिस निकालना होगा, तभी हम लोग मानेंगे। तो दोस्तों, 21 जून को हम लोग महाआंदोलन करेंगे। जय हिंद दोस्तों।